कहाँ से आए हो आप? चौकी। क्या हो रहा था आपको? खांसी चली थी, कितना सांस साल चली से? थी। कितना साल से? साहब 8-10-12 साल हो गए। अच्छा, दर्द यहाँ होता था सीने में? रोजीना गोली खाता, एक नहीं 2 खा लेता, दर्द होता। अच्छा, यहाँ कितनी पेशी में बंद हो गई खांसी यहाँ अरे पे? ना से सफाई मन हो गई, खांसी में थोड़ा कम फायदा है तो आज हो जाएगा सब। अच्छा, नहीं, दर्द वाली बात पकड़ो पहले। दर्द की दर्द तो हम कह रहे गुरुजाल 12 बजे से बिल्कुल खत्म। 12 बजे की किसने बोली थी? गुरुजाल ने बोली थी। अच्छा, क्या 12 बजे बंद कर दूंगा? हाँ, सोची बेर भी धूप खाऊं सपा, ज्यादा तेज खांस चले धूप खा लूं फिर कम पड़ जा, पर मन नहीं हो रही। ठीक है, अब बोलो गुरु महाराज की जय। बोलो सतगुरुदेव भगवान की जय। अब